सर्दी का मौसम है तो इसमें अपनी एक्टिविटीज हो रही है, तो कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है, वेरी गुड। तो आज अपने जो एक्टिविटीज करने जा रहे हैं ना, वो अपनी है सतह के बारे में अपने को जानना है। गीली मिट्टी, सूखी मिट्टी, खुरदरी, खुरदरी सतह कौन सी होती है ना, तो और चिकनी कौन सी होती है, तो उसके बारे में आज अपने चर्चा करेंगे। चलो अपने सतह देखते हैं। गिल्ली मिट्टी होगी। और ये वाली सतह की बात करें अपने, तो ये कौन सी सतह होगी? चिकनी सतह होगी ये वाली। हाँ जी, ये वाली चिकनी सतह होगी। और ये वाली होगी अपनी खुरदरी सतह। नीचे देखो है ना, उसे खुरदरी देख के दिखने में लग रहा है ना। तो आज अपने को मिट्टी के बारे में पता चला, कौन सी गिल्ली मिट्टी है, कौन सी सूखी, और सतह के बारे में पता चला कौन सी चिकनी सतह है और कौन सी खुरदरी सतह। चल गया पता करो।